सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू न्यू वीडियो। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में आप लोग को टीवीएस अपाची आरटीआर इंजन साउंड दिखाऊंगा और इसका प्रॉब्लम का सॉल्यूशन भी करके दिखाऊंगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे तो गाइस, आप लोगों ने इंजन का साउंड सुना हो, कैसे लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताना कौन सा साउंड है ये। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने रॉकर का साउंड है ये, इसको तो यहाँ पे हम लोग 17 नंबर का बोल्ट जो आता है रॉकर का बोल्ट, इसको ओपन किया है दोनों साइड का। और यहाँ पे फ्रेंड्स आप लोग को 17 नंबर का बोल्ट देखने को मिल जाएगा मैग्नेट साइड में, जो कि इसको टॉप को दिखाता है यहाँ पे। तो यहाँ पे देख सकते हैं पीला कलर का जो है ये टॉप है, फिर अभी मैग्नेट साइड में टॉप है। तो इसको हमने टॉप पे कर दिया। यहाँ पे कुछ 10 नंबर का एलन की बोल्ट जो आता है यहाँ पे मैग्नेट साइड में, इसको ओपन करके 17 नंबर का गोटी पाना से और हैंडल से इसको घुमा के टॉप पे किया है अभी। तो यहाँ पे फ्रेंड्स आप लोग को जो रॉकर है यहाँ पे देख सकते हैं, रॉकर बहुत लूज है, इसके वजह से जो साउंड है उसका झरझर कर रहा था। तो रॉकर के वजह से यहाँ पे साउंड आ रहा था बहुत ज़्यादा। तो फ्रेंड्स, हमने लॉकर को अभी एडजस्ट करेंगे। तो रॉकर बहुत गर्म है फ्रेंड्स, इंजन अभी बहुत गर्म है, तो इसके वजह से अभी एडजस्ट नहीं करेंगे, इसको फिर ठंडा होने देंगे फिर एडजस्ट करेंगे। गर्म इंजन में फ्रेंड्स रॉकर एडजस्ट कभी नहीं करना चाहिए, कंपनी रिकमेंड में बोलता है। तो इसको पहले ठंडा करने देते हैं, फिर इसको रॉकर जो है इसका एडजस्ट करेंगे। तो आप लोग को क्या ये पहले पता था, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। सो फाइनली गाइस, हमने रॉकर को एडजस्ट कर दिया है और पूरे बाइक को फिट कर दिया है। फिट करने के बाद इसका साउंड सुनते हैं फ्रेंड्स। तो यहाँ पे चाबी को ऑन करके बाइक को स्टार्ट करते हैं यहाँ पे। तो बाइक पूरा फिट हो चुका है फ्रेंड्स, यहाँ पे देख सकते हैं जो अभी तो भाई साउंड सुनना कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना और चैनल में पहली बार तो सब्सक्राइब करना ना भूलना, और भी इसी तरह का वीडियो देखने के लिए। सो गाइस, थैंक्स फॉर वाचिंग दिस वीडियो। तब तक के लिए बाय बाय।